हेलो हाय नमस्कार समस्ते केमती अच्छा मुझे समस्त बहुत भल थे भल रहा कथा भी जो सिचुएसन है ना बहुत माने ये तो भलसे रुहतु समस्ते आउ ये ब्लॉगटा हूँ मोर जर्नी वाला ब्लॉग तो मुझे भावुँ आप समस्त भल लगी तो से दिन था जनवरी 2 तारिख आम से दिन आम बाहर भुवनेश्वर भाईजाग को तो से दिन ट्रेन था 3टा बेलू को देखो छुआ मैंने सब पलि पार्क को ये सका 10टा बोधे मे भी 10टा 10टा मे भी टाइम होता तो रोषे सारिकी सब पलि आसती खरा होता तो मुझे कहली बुलिक आस लास्ट टाइम पार्क टे बुलदेवा तो पार्क बुली आसते तो भाई भाई से मस्ती कर तो पार्क एक्चुअली बहुत भल पार्क बट ताको केयरिंग करना तो मे भी बोधे जोड़ी फुड़ी सब भांगी गला तो भाई भाई देखो मस्ती चलते तो आपण मानको यदि वीडियो भल लगे प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब करदे आउ फुल वीडियो देखूँ और लास्ट मो भाईजा गला पर भी आप सहित मिसी कथा तो लास्ट तक मुझे भावी आप लास्ट तक देखिए वीडियोटी को तो देखो वीडियोटी को एंजॉय करूँ आ मत कमेंट्स भल भल कमेंट्स दिंतु ताकि मत आहरी खुशी लगे कि हाँ वीडियो मोर देखुं आपने तो देखो आप एंजॉय करूँ वीडियोटी को एरिका आपा सागर मो झील लुचि लुचनी खेलुची तो देखो से पछे पछे खोजुची कड़े गले ओम भाई अपा पूरा चल खेल ये फाइनाली झीर आमर जीवा टाइम आसला भारी तो झील रेडी हो गला पुआ भी तार से मस्ती चल माँ माछ आम माछ बजार पखाड़ आम बाहर ये आम पुआ बदमाशी करता कांदुला कहला मुझे कांदी मिछी मिछी हारी कांदी अपा पाखे आई पाखे ये देखो फास्ट टाइम बोधे बोधे आसिले से नणंद से आसती वीडियो को तो बाय करते से है मुझे खाऊ तुम कौन खाऊ भाई भाई ट्रेन में बसले ना बहुत दिन पर तो मजा से मजा नौ मस्ती चलते भाई भाई एक्चुअली आम भाईजाग ना पाखड़ा तो इसलिए आम मैक्सिमम टाइम कार ही पड़े जाऊ बट ये कार नहीं नथिलु तो से ट्रेन में जावाक पड़ा बट आसवाक भी पड़ा ट्रेन में तो से छुआ मान मजा ट्रेन में कार गले कौन बसिकिना जावाक पड़ना 10 घंटा पूरा 8-10 घंटा कंटिन्यूस तो ये कौन ट्रेन में आराम से एंजॉय करी से भाई भाई जी तो मो झील को तो बेसी मजा कौन मो झील बांती हुए बांतुड़ा पूरा तो से तार मजा नहीं चलुँगी एबे तो ट्रेन जर्नी माने एबे तो आम से आसला को 1 वीक पूर्व एत नाला ओमिक्रॉन किंतु बट एबे तो बहुत मात्रा बढ़ीगला तो जो मैंने ट्रेन जर्नी कर तो प्लीज सैनिटाइजर और मास्क पिन यूज करूँ हाथ हाँ एनी टाइम सैनिटाइज करूँ से आम जो आसला तो नाला से बट एबे तो बहुत बढ़ीगला तो ट्रेन जर्नी गला देखी चाहिए जर्नी करूँ तो छुआ मैंने देखो से मजा मस्ती चलुँच पार्टी चलती ट्रेन में मस्ती भी चलती जगह बस जर्नी कले अलग प्रकार मजा और ट्रेन में फ्लाइट अलग प्रकार और ट्रेन में तो आहरी बहुत बढ़िया आराम से बिंदास खाई पी आराम से जर्नी कर
तो फ्लाइट भी बहुत बढ़िया फ्लाइट भी छुआ मैंने एंजॉय करती बट एमती कौन खेली बुलिकी ट्रेन आराम से जाती तो सीटा बेसी बेटर से तो बाहर देखो बाहर टे देखी बाहर ये व्यू बढ़िया लगला सब वर्षा बोधे वर्षा तो है बट पानी फाणी एते चिल्लिका पाखापाखि बोधे मे भी एटा तो से पानी फाणी वर्षा सब बिल पानी सब फुल हो जाइए तो से मतलब बस भल लगे तो से देखुली देखो चिल्लिका में आसलु चिल्लिका से पड़े क्रॉस करी तो से वीडियो बनई मु तो चिल्लिका देकी ही हम जाऊँ तो आगु को ट्रेन से सेम ट्रेन रे मोर गोटे सांग भी से जर्नी करूला से हैदराबाद गला तो ता साई भी देखागला से जस्ट मेसेज करला कि कौ ट्रेन मुझे कहला से कहला हम भी से ट्रेन अच्छी तो मुझे कहली ठीक अच्छे पलि आस देखा करवा स्कूल सांगटा तो देखागला मोर जो आग वीडियो स्कूल भिडियो पार्टी वीडियो देखी थे आपको तो श्रीकांत से भी हैदराबाद जाऊला तो देखो मो झील सिंगड़ा खाइबार व्यस्त अड़े तो सिंगड़ा समोसा बहुत पसंद तो से समोसा खाऊला बसिकी मुह एक्सप्रेशन देखते केमती करुच्ची से खाली आलू गुड़ा बाहर के देव से पूरा चमड़ा जस्ट खाइब आलू गुड़ा से बिल्कुल खाऊ ना से टे राग था ना से खाऊ ना बिल्कुल भी खाऊ ना से दिन इच्छा बोलो फाइनली आम पलि आसलु 10:22 होता आम पहुँचला बेलू विशाखापट्टनम पहुँच जाइलु या पर जो ब्लॉग आस विशाखापट्टनम आसो तो मुझे या पर मो घर को जाकि कथा हो मो चढ़ई मानक देखी सप्ताहे छाड़ी जाइली गोटे 1 वीक तो फाइनली आम पलि आसलु विशाखापट्टनम गलापर कथा हो छाड़ी जाइए देखो गंदा कर दी पूरा काली सब क्लीन करा पड़ो सब एक्सट्रा पानी एक्सट्रा खाଇବା देगी जाइलु हारी जेहेतु से छाड़ी जाइलु 3 दिन आम तो पड़ेलु गोटे वीक बट हजबैंड पड़े 3 दिन तो छाड़ी पड़ेलु एक्सट्रा लगे खाया पानी तो एमती आम जर्नी वाला वीडियो जर्नी वाला वीडियो आप किसी भल लाइक शेयर सब्सक्राइब बिल्कुल भी नहीं रही बाय गुड नाइट टेक केयर।